गाड़ी है टोयोटा करोला 2010 मॉडल है। गाड़ी क्रंक कर रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। देखें ये प्रॉब्लम है गाड़ी में। DTC इग्निशन कॉइल के आ रहे हैं। इग्निशन कॉइल इसकी सारी चेंज की है लेकिन सेम प्रॉब्लम है। तो इसके ECM ओपन किया है, ECM के अंदर फॉल्ट नज़र आ रहा है। ये रेजिस्टेंस है, ये देखें इसकी वैल्यू रॉन्ग दिखा रहा है। 2000 तक इसकी वैल्यू दिखा रहा है। ये 391 नंबर की रेजिस्टेंस यहाँ पे लगी होती है। ये कोयलों के लिए होती है। इसको फटाफट तब्दील करते हैं, तब्दील करके देखते हैं कि गाड़ी का मसला क्लियर होता है कि नहीं। कंप्यूटर काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है इसलिए रिपेयर करना पड़ता है। ये देखें जी, चेंज करने के बाद इसकी रेटिंग बिल्कुल एक्यूरेट हो गई है। तो अब इसको फिक्स करके लगा लेते हैं गाड़ी में। तो अब अंदर करते हैं जाके गाड़ी को स्टार्ट और देखते हैं गाड़ी हमारी स्टार्ट होती है कि नहीं। बैटरी की वायर भी लगा दी है। ले जी माशाल्लाह, पहले सेल्फ पे गाड़ी स्टार्ट है। और DTC भी चेक करवा देता हूँ, रीड फॉल्ट कोड